नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? इस कोहरे वाले मौसम में जब बादल बहुत छा रहे हैं, तब उसमें अगर आपको सर्दी जुकाम या बुखार हो जाए और बहुत तेज़ गला दर्द भी हो, तो आपके लिए है दवाई एकोनाइट 200C। एकोनाइट 200C की आपको 4 गोली दिन में 3 से 4 बार लेनी है। इसके साथ साथ गला दर्द के आपको बेलाडोना 30C लेनी है। उसकी भी 4 गोली दिन में 3 बार रिपीट करनी है। बेलाडोना और एकोनाइट दोनों में आधे घंटे का फासला आपको रखना है और इन दोनों दवाइयों को लेने से आपका गला दर्द और सर्दी जुकाम भी ठीक हो जाएंगे।